हाय फ्रेंड्स, मैं हूं अरुण गिरी और आपके अपने चैनल टेक्निकल कंसेप्ट में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो यह वीडियो नंबर 28 हमारे एचवीएसी सिस्टम ऑफ फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के सीरीज़ का और आज का हमारा टॉपिक है वैलिडेशन ऑफ एचवीएसी सिस्टम। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि वैलिडेशन क्या होता है, इसका प्रोसीजर कैसा होता है, कैसे किया जाता है। और इस वीडियो में हम देखेंगे कि वैलिडेशन और प्री कमीशनिंग में डिफरेंस क्या होता है। प्री कमीशनिंग हमने वीडियो नंबर 27 में देखा था। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि वैलिडेशन और प्री कमीशनिंग में डिफरेंस क्या होता है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो वैलिडेशन और प्री कमीशनिंग में डिफरेंस ये होता है कि जो प्री कमीशनिंग होता है वो जो वेंडर जिस एचवीएसी सिस्टम को डिज़ाइन करता है, कंस्ट्रक्ट करता है, इंस्टॉल करता है, वो खुद को वेरीफाई करने के लिए अपने पैरामीटर्स को चेक करता है। ओके, तो जो खुद के पैरामीटर्स को खुद वेरीफाई करने के लिए चेक करता है उसको हम प्री कमीशनिंग बोलते हैं। और ये वैलिडेशन क्या होता है कि वैलिडेशन के अंदर क्या होता है, सेम प्री कमीशनिंग के जैसा ही होता है, लेकिन जो वैलिडेशन है वो वेंडर नहीं करता है, वो एक थर्ड पार्टी करती है, एक वैलिडेटिंग एजेंसी करती है। ओके, और वो बहुत डीपली इसको वैलिडेट करती है, वेरीफाई करती है, फिर उसका एक रिपोर्ट सबमिट करती है कि जो हमारा एचवीएसी सिस्टम है वो डिजाइन के अकॉर्डिंगली वर्क कर रहा है कि नहीं। ओके, तो आपको उम्मीद है कि प्री कमीशनिंग और वैलिडेशन में डिफरेंस समझ में आ गया होगा। प्री कमीशनिंग जो वेंडर एचवीएसी सिस्टम को डिजाइन करता है और इंस्टॉल करता है वो खुद करता है, वो खुद को वेरीफाई करने के लिए कि उसने जो एचवीएसी सिस्टम डिजाइन किया है और इंस्टॉल किया है वो डिजाइन के अकॉर्डिंगली वर्क करता है कि नहीं। बट वैलिडेशन में क्या होता है कि सेम पैरामीटर्स को एक थर्ड एजेंसी, वैलिडेटिंग एजेंसी, उसको वेरीफाई करती है और उसका रिपोर्ट सबमिट करती है। ओके, अब हम देखते हैं कि वैलिडेशन किया कैसे जाता है। ओके, इसका प्रोसीजर कैसा है। तो फर्स्ट क्या होता है कि वैलिडेटिंग एजेंसी को अपॉइंट किया जाता है। ये क्या करती है कि एचवीएसी के डॉक्यूमेंट में जैसे कि प्रोटोकॉल, वैलिडेशन प्रोटोकॉल और मास्टर प्लान वेंडर से लेती है। फिर क्या करती है, उस वैलिडेशन प्रोटोकॉल के अकॉर्डिंगली ये अपना वैलिडेशन स्टार्ट करता है। ओके, अगर हमारे एचवीएसी सिस्टम का डिजाइन अच्छा होगा तो हमारे जो कंपोनेंट्स होंगे एचवीएसी सिस्टम के वो प्रॉपर्ली इंस्टॉल होंगे और वो प्रॉपर्ली वर्क करेंगे। तो जिससे क्या होगा कि हमारा जो वैलिडेशन का रिपोर्ट आएगा वो डिजाइन के अकॉर्डिंगली आएगा। लेकिन अगर हमारा डिजाइन ही अच्छा नहीं होगा, हमारा डिजाइन में ही मिस्टेक्स रहेगा, तो हमारे कंपोनेंट्स है वो प्रॉपर्ली इंस्टॉल नहीं होंगे और प्रॉपर्ली वर्क नहीं करेंगे और वैलिडेशन में वो डिजाइन के अकॉर्डिंगली रिपोर्ट नहीं देंगे, अपना परफॉर्मेंस नहीं शो करेंगे। ओके, तो हमारा जो एचवीएसी सिस्टम है वो मेनली डिजाइन के ऊपर डिपेंड होता है। अगर डिजाइन अच्छा है तो हमारा जो एचवीएसी सिस्टम है वो प्रॉपर्ली वर्क करेगा। अगर डिजाइन में फॉल्ट है या डिजाइन में कमियां हैं तो हमारा एचवीएसी सिस्टम प्रॉपर्ली वर्क नहीं करेगा और वैलिडेशन में प्रॉपर रिजल्ट नहीं देगा। ओके, तो जो वैलिडेटर होता है क्या होता है, वो मास्टर प्लान को फॉलो करता है और प्रोटोकॉल्स के अकॉर्डिंगली वो पैरामीटर्स को वेरीफाई करता है कि जो पैरामीटर्स है वो डिजाइन के अकॉर्डिंगली वर्क कर रहे हैं कि नहीं। ओके, और इसमें जो फिजिकल पैरामीटर जैसे कि हो गया टेम्परेचर, रिलेटिव ह्यूमिडिटी, डिफरेंशियल प्रेशर, हेपा फिल्टर इंटीग्रिटी टेस्ट और एयर फ्लो पैटर्न, ये सारे पैरामीटर्स क्या करता है, ये वैलिडेशन एजेंसी एक कैलिब्रेटेड इंस्ट्रूमेंट से वेरीफाई करता है और उसका प्रॉपर्ली रिपोर्ट जनरेट करता है और वो वेंडर को सबमिट करता है या जो ओनर है एचवीएसी सिस्टम का उसको सबमिट करता है। तो उम्मीद है आपको वैलिडेशन के बारे में समझ में आ गया हो कि वैलिडेशन क्या होता है और प्री कमीशनिंग क्या होता है और टेस्टिंग क्या होता है। प्री कमीशनिंग और टेस्टिंग सेम चीज़ होता है, उसको दो नामों से बोला जाता है। तो उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। अगर कुछ क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।